फीडिंग होने के बाद अच्छे से बेबी को बर्ब कराना है। अब सिस्टर जी दिखाएंगे आपको बर्ब करा के। ऐसे बेबी को डकार बनाना है। तो बेबी को फीड के बाद बर्ब कराई जा रही है। इसको अभी भूख लगी है, देखो 30 ml पी के अभी और भूख लगी है। दोबारा शक्कर है।